આ પ્રોગ્રામના પ્રાયોજક છે નીલકંઠ પતંગ હોટલ. નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંદર. દર્શક મિત્રો, ફૂડ, જમવું, સ્વાદ, ચટપટું, આ બધી જ વાત દરેકે દરેક લોકોને નાનપણથી જ સ્વાદના શોખીન હોય છે. અને એમાં પણ જ્યારે હિન્દુસ્તાનીઓની વાત આવે તો હિન્દુસ્તાનના દરેકે દરેક ક્ષેત્રમાં જે પ્રમાણે અલગ અલગ સંસ્કૃતિ છે તે પ્રમાણે ફૂડની પણ એક અલગ અલગ કલ્ચર, ફૂડ કલ્ચર એક અલગ અલગ હોય છે. અને જ્યારે પણ ફૂડની વાત આવે એમાં જ્યારે ટેલિવિઝન પર જ્યારે ઇન્ટરવ્યુઝ લેવાની વાત આવે, ફૂડ વિશેની વાત કરતા પહેલું જ નામ આપણા મગજમાં આવે ને એ છે સંજીવ કપૂર. સંજીવજી અમારી સાથે. સંજીવજી, આપકા સ્વાગત હે કાર્યક્રમ મેં. થેન્ક યુ વેરી મચ. સંજીવ, સબસે પહેલે તો આપકે સસુરાલ મેં આપકા સ્વાગત હે. હા, મેં કહી સકતા હું કે ગુજરાત કા ધામાદ હું, ક્યોંકિ મેરી વાઇફ ગુજરાત સે હૈ ઔર હમેશા જબ ભી ગુજરાત મેં આતા હું બડા અચ્છા લગતા હૈ. ઔર સબસે અચ્છી બાત યે હૈ, મેરે ખ્યાલ સે કોઈ ભી શાયદ ગુજરાત જો આતા હૈ તો બહોત અપનાપન લગતા હૈ. જો યહાં કી જો હોસ્પિટાલિટી હૈ, જો આતિથ્ય હૈ, વો વાકઈ વો એક ગુજરાત મેં ઘુસતે ખુશબુઆન શુરુ હો જાતી હૈ. ગુજરાતી, ગુજરાત, ગુજરાત મેં સસુરાલ મતલબ ક્યા આપને લવ મેરેજ કિયા થા? ગુજરાતી લેડી સે શાદી કિયા થા? મેરી વાઇફ જો હૈ વો ગુજરાત સે હૈ, વો એક્ચ્યુઅલી કચ્છી રોહાના હૈ તો, ઓર યહાં સે કાફી જો ખાના હૈ ઉસસે કાફી પરિચિત હું. કેસે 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 હુઆ થા યે? ક્યા સ્વાદ સે પ્યાર હુઆ થા યા? હા, તો યે તો ખૈર મુજે એસા લગતા હૈ કે દોનો હી બાતે થી. શાયદ ગુજરાતીઓ મેં ઇતની મીઠાસ હોતી હૈ કે અપને આપ ચાહે કહીં કે ભી હો આપ તો વો જો મીઠાસ હૈ વો ખીચ જાતી હૈ. તો શાયદ મેરે કેસ મેં ભી એસે હી હુઆ. સંજય જી, ફૂડ ઇન્ડસ્ટ્રી, ફૂડ ઇન્ડસ્ટ્રી અગેઇન એક કોઈ ભી કન્ટ્રી હો, ફૂડ ઇન્ડસ્ટ્રી બહોત હી બડા એક ઉસકા શેર હોતા હૈ. બિલકુલ. કોઈ ભી કન્ટ્રી કે અગર બજેટ મેં દેખા જાય તો બિલકુલ ફૂડ ઇન્ડસ્ટ્રી કો બિઝનેસ મેં કન્વર્ટ કરના શાયદ સંજીવ કપૂર બહોત અચ્છી તરહ જાનતે હૈ, ક્યોંકિ સિર્ફ ખાના પકાના એક બહોત કોમન ચીજ હૈ. કરેક્ટ. લેકિન સંજીવ કપૂર ને ખાના પકાના ઉસ બાત કો એક ઇન્ડસ્ટ્રી કા રૂપ દે દિયા, યહાં તક કિ જો શાયદ હિન્દુસ્તાન મેં કોઈ સોચ નહીં શકતા. એસી એક ચેનલ ભી આપને શરૂ કર દી. ક્યા થા કન્સેપ્ટ? શરૂ જબ હુઆ થા સંજીવ કપૂર જબ રેકગ્નાઇઝ હુઆ કે હી ઇઝ અ વેરી ગુડ કુક. બહુ સારે રેકગ્નાઇઝ હો જાતે કે અચ્છે કુક હૈ, હર ગલી મેં, હર મોહલ્લે મેં, હર ગાંવ મેં, હર શહેર મેં. સંજીવ કપૂર કા યે ડ્રીમ કબ સે હુઆ કે યે બસ એક સ્ટેપ અભી નેક્સ્ટ મેરા યે રહેગા, અભી મેરા નહીં યે રહેગા? કેસે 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 હુઆ યે? નહીં, મેરા શુરુ સે હી બડા ક્લિયર થા મેરે દિમાગ મેં કે આપ કોઈ ભી ચીઝ કરો ઉસમે આપ સિર્ફ અપને આપ કો લિમિટ વહાં તક નહીં કરો જહાં તક બાકી સબ લોગ સોચ સકતે હૈ ઉસકો કિતના બડા કર સકતે હો ઉસમે. મતલબ જૈસે મેં મુજે યાદ હૈ જૈસે જબ મેને હોટેલ મેં ભી કદમ રખા થા જબ કામ કરના શુરુ કિયા તો મેં બડી ક્લિયર થા કે ઇસમે સબસે ટોપ કી પોઝિશન કબ કૌન સી હૈ ઔર કિતના સમય નોર્મલ લોગો કો લગતા હૈ. તો મેં થા કે 20 સાલ લગતે હૈ તો મેને કહા નહીં, મેં 10 સાલ કે અંદર ટોપ મેં પહોંચુંગા હોટેલ્સ કે અંદર અપની ઉસમે. તો મેં કરીબ 7.5-8 સાલ મેં વહાં પહોંચ ગયા. તો અગર આપકા વો ફોકસ હૈ કે આપને આપકી જો નજર હૈ વો નજદીક નહીં રુકતી, કહીં દૂર રહેતી હૈ તો ફિર મુશ્કિલ નહીં હૈ. તો ખાને મેં મેરા બહોત સાલોં સે એક ડ્રીમ રહા હૈ કે હિન્દુસ્તાન કા જો ખાના હૈ વો ઇતના બઢિયા હૈ હમારા ખાના ઓર ઇતની તરહ કી વેરાઇટી હૈ, ઇતની ચીઝે હૈ, ચાહે ગુજરાત હો, પંજાબ હો, મહારાષ્ટ્ર હો, સાઉથ મેં હો, વેસ્ટ મેં, ઇસ્ટ મેં, સબ જગહ ઇતના ઝ્યાદા ખાના હૈ ઓર ઇતના બઢિયા ખાના હૈ કે હમ શાયદ ઉન કન્ટ્રીઝ મેં સે ટોપ 3 કન્ટ્રીઝ મેં હોંગે જિસકે પાસ એ પોટેન્શિયલ હૈ કે નંબર 1 હો સકે વર્લ્ડ. તો યહી સોચ કે સાથ મેને બહોત સાલ પહેલે જબ લોગો કે પાસ કમ્પ્યુટર નહીં હોતે થે તો બડી બડી કંપનીઝ ને યે નહીં સોચા થા કે ઇન્ટરનેટ ક્યા હોતા હૈ. ઉસ સમય મેને sanjeevkapoor.com લોન્ચ કિયા. ઓકે ઓકે ઓકે. મતલબ જબ યુ શુડ હેવ વિઝન કે ક્યા કરના હૈ મુજે, કહાં પહોંચના હૈ ઓર ઉસકે વેઝ કોન સે હોના હૈ. અગર આપકો રીચ કરના હૈ, અગર આપકે દિમાગ મેં કુછ હૈ
तो आप किस तरह से पहुंच पाएंगे? पहुंचने का साधन जो है वो मैंने ये डिसाइड किया कि जो साधन है वो कौन कौन से साधन, साधन प्रिंट मीडियम है या इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है। सो प्रिंट में चाहे किताबें हों, न्यूज़पेपर, आर्टिकल, जर्नल्स, वो सारे हैं तो सब मैं करता हूँ। जो डिजिटल मीडियम्स हैं तो उसके अंदर चाहे वो इंटरनेट हो या रेडियो हो या टेलीविजन हो तो उसमें सब जगह रीच है। तो अब जब ये रीच मैंने सब जगह करी, चाहे वो टीवी से, चाहे रेडियो से या इंटरनेट से, वेबसाइट से, सब तरह से, उसके बाद का स्टेप क्या है? तो अगर आपको रीच और बढ़ानी है और आपका जो मैसेज है वो ज़्यादा फोकस वे में जाना है तो आपको वो मीडियम को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। ओके ओके ओके। मीडियम को आपको, मीडियम शुड लिसन टू यू, यू शुड नॉट बी डिपेंडेंट ऑन समबडी एल्स। मतलब अब मेरे दिमाग में ये चल रहा है, जो इस समय मैं अभी शेयर नहीं कर सकता हूँ, बट आई कैन टेल यू माई नेक्स्ट थॉट इज समथिंग जो इतना बड़ा है, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर वो मैं अचीव कर दूंगा इस वक्त, क्योंकि काफ़ी सीक्रेट है, खाने की दुनिया वो, मैं सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा, मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ। ओके ओके। इट इज़ सच अ बिग थॉट। और मैंने जो एक दो लोगों के साथ शेयर किया है तो कहते हैं आपने सोचा कैसे पहले? तो ओके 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 ओके। क्योंकि मुझे अचीव करने के लिए नेचुरली हेल्प लेनी पड़ेगी, ग्लोबल लेवल की बात। और ये आपको, अगर आपका फील्ड है तो उसमें यू हैव टू थिंक, यू हैव टू सी व्हाट अदर्स कैन नॉट सी। वो मैंने पहले से ही ऐसे शुरू किया था, ये मतलब मैंने अपनी किताब मारी। संजू जी, आपने बताया कि मीडिया क्या क्या होता है, हाउ टू यूटिलाइज द मीडिया, एंड आई थिंक संजीव कपूर इज नोइंग वेरी परफेक्ट शार्पली। शायद इसी वजह से आपके कॉम्पिटिटर आपके बारे में बहुत सारा बोलते हैं कि वो खाली मीडिया में ही आते हैं, बाकी कुछ है नहीं, हाइप बनाते हैं संजीव कपूर। देखिए, ये जो है बहुत अच्छी बात है, अगर किसी को कोई इस तरह से कर सकते हैं तो मैं कहूँगा कि सबको हो जाना चाहिए, फिर तो सब कर सकना चाहिए। बट ना मैं इस पर कभी रिएक्ट करता हूँ, ना मुझे ज़रूरत है रिएक्ट करने की। लेकिन क्योंकि बात उठी है तो अपनी इंडस्ट्री को मैं जब टीवी में नहीं भी आया था, उससे पहले इस कंट्री का बेस्ट एग्जीक्यूटिव शेफ ऑफ दिस कंट्री अवार्ड तब मैंने लिया था जब मुझे लोग जानते भी नहीं थे। तो ना मुझे किसी को बताने की ज़रूरत है, ना मुझे किसी को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। अनटिल एंड अनलेस आपका कोर स्ट्रांग नहीं है, अगर आपका फील्ड आपको नहीं पता, तो आप कभी किसी भी फील्ड में एक्सेल नहीं कर सकते, या फ्लूक कहा जाएगा, इतना लंबा आप नहीं देख सकते। मतलब कि इस वक्त जो मैं टेलीविज़न पे, मैंने चाहे जो पहला शो मैं कर रहा था या जो है 18 साल नॉन स्टॉप एक ही शो करना, हज़ारों एपिसोड, लॉन्गेस्ट रनिंग शो, नॉट कुकिंग शो, लॉन्गेस्ट रनिंग टेलीविज़न शो इन दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, रुकने उसके पीछे बहुत ज़िद चाहिए, बहुत पैशन चाहिए, बहुत नॉलेज चाहिए। तो ये ना मुझे कोई किसी के सर्टिफिकेट की या कमेंट की जरूरत नहीं है। दर्शक मित्रों यहाँ बात हो जाओ राकेश, समय तो है एक विराम नो। सवाल वक्तों ने
પરમપૂજ્ય બાપજીના પૂજનીય સંતો પાર્ષદ મુક્તોના આ સેવકના સૌને ખૂબ ખૂબ પ્રેમપૂર્વક જય સ્વામિનારાયણ. શ્રી સ્વામિનારાયણ મંદિર વાસણા સંસ્થાના સંસ્થાપક ગુરુવર્ય પરમપૂજ્ય બાપજીના કૃપાપાત્ર પૂજ્ય સત્ય સંકલ્પદાસજી સ્વામીની દિવ્ય વાણીનો લાભ દર રવિવારે સવારે 7:30 વાગ્યે આચમનમાં માત્ર ગુજરાત ન્યૂઝ પર. વિરામમાં ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. સંજીવજી, સ્માઇલ આપકા બહુત ક્યૂટ હૈ. ખાના ઉસસે બેટર હૈ. હેલ્થ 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 કે સાથ ખાને કો જોડતે હૈ બહુત સારે લોગ, કઈ બાબા લોગ, કઈ ડોક્ટર લોગ, કઈ અપને આપ કો, ક્યોંકિ હમારે હમારે હમારી કલ્ચર મે હમારી સોસાયટી મે ક્યા હોતા હૈ કિ અગર આપ મોર્નિંગ વો કરને જાતે હો તો ભી વહાં પે આપકો અનક્વાલિફાઈડ લેકિન અપને આપકો બહુત હી જાનકારી એસા બતાને વાલે બહુત સારે આયુર્વેદાચાર્ય વહાં મિલ જાતે હૈ. ફૂડ કે બારે મે સીધા સવાલ અગર એક ભી પૂછ લિયા આપકો 10 સજેશન્સ આના ચાલુ હો જાયેગે. આપ ક્યા માનતે હો ધ ફૂડ પ્રિપરેશન મે ક્યા હાઇજીનિક કા ધ્યાન રખના ચાહિયે, ઇટ્સ ગુડ ફોર હેલ્થ યા ગુડ ટેસ્ટ? આઈ થિંક આપ કોમ્બિનેશન હી બોલેંગે, ફિર ભી इस फील्ड में आप इतना डीप तक गए हुए, क्या मानते हैं चॉइस क्या होती लोगों की? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मैं तो अपने आप को पहली बात खुद को स्टूडेंट मानता हूँ, तो एज अ स्टूडेंट इसका आंसर दे सकता हूँ, नॉट एज अ टीचर. तो इसमें जहाँ तक लोगों की पहली रिक्वायरमेंट है वो स्वाद है. अभी भी स्वाद के साथ साथ अगर सेहत मिल जाए बहुत बढ़िया बात है, लेकिन जहाँ स्वाद कॉम्प्रोमाइज़ करके सेहत की बात आई तो उसकी कंजम्पशन कम हो जाती है. तो हमारे देश में मेरा ऐसा मानना है और मैंने देखा है कि बातें सेहत की ज़्यादा होती हैं खाने को लेकर. तो मैं हमेशा कहता हूँ हेल्थ फूड इन इंडिया इज़ मोर टॉक्ड अबाउट देन ईटन. हमारे यहाँ पर समोसे जो हैं वो ज़्यादा खाए जाते हैं लेकिन बातें सैलड की ज़्यादा होती हैं. तो लोग जो हैं दिखावा हेल्थ फूड का ज़्यादा करते हैं, खाते वही हैं जो जबान में है. सकते जैसे समय बदल रहा है, ज़रूरतें बदल रही हैं, हमारा लाइफस्टाइल बदल रहा है, लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज हमारे यहाँ पर आ रही हैं, तो हेल्दी खाने की, हेल्दी लाइफस्टाइल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इसीलिए इसकी अब बातें ज़्यादा होनी शुरू हो गई. लेकिन फिर भी अभी भी बातें ज़्यादा हैं, कंजम्पशन बहुत कम है. खाने में खाना किस तरह से बन रहा है, अच्छे भाव से बनना चाहिए. जो मतलब हमारे इतने रेस्टोरेंट्स में हमेशा उसमें कहता हूँ कि जब भी कोई खाना बनाए चाहे घर में हो या बाहर हो या रेस्टोरेंट में हो, स्माइल के साथ बनाए. इन्वॉल्वमेंट और खुद का अंदर अच्छे भाव के साथ, इमोशन जो है वो मतलब ये शक्ति है, एनर्जी है, जो मतलब इसके लिए कोई बाबा नहीं चाहिए बोलने के लिए. मतलब अपने घर में आप टेस्ट कर सकते हैं, आपके सर दर्द हो, किसी अपने परिवार वालों को 2-3 को बोलो कि सर पे हाथ रखें, शायद 2 का हाथ बड़ा अच्छा लगेगा. अपने घर वालों में 1-2 का होगा नहीं, हाथ पीछे हटाओ. तो ये जो एनर्जीज हैं वो सब हमारे आसपास हैं, उसमें से हम कौन सी अच्छी एनर्जी ले सकते हैं, उनको किस तरह से और अच्छा कर सकते हैं. कुछ लोग एक पेड़ को, एक पत्थर को, बहुत सारे भक्त लोग जो हैं उसको भगवान बना देते हैं, एनर्जी उसमें फोकस करते हैं. ट्रू. तो ये जो एनर्जी है उसको हम किस तरह से यूज़ कर पाते हैं, तो माँ के हाथ में वो जादू क्या होता है, पॉजिटिव एनर्जी है वो अच्छे भाव से बना. संजीव जी, आपका ये शो महा चैलेंज है, इतने अच्छे कुक, वर्ल्ड बेस्ट कुक, इतने सालों का एक्सपीरियंस, खुद की एक आइडेंटिटी, फिर भी माधुरी जी को लेके क्या ग्लैमर ऐड करने की क्या जरूरत पड़ी क्या? नहीं, देखिए ऐसा है कि हमारे जो कॉन्सेप्ट है उसमें जो जहाँ तक सच्चाई का सवाल है, जहाँ तक क्रेडिबिलिटी का सवाल है, जहाँ तक फोकस का सवाल है, जहाँ तक कंटेंट का सवाल है, उसमें कोई दो राय नहीं है कि वो सब कुछ हमारे पास था. जहाँ तक माधुरी जी की शख्सियत का सवाल है, उनकी जो रीच है, जो मास अपील है, जो ग्लैमर फैल है, वो कहीं ना कहीं हमारे में वो कमी थी. तो वो
उसमें ना कोई शर्माने की बात है, ना कोई उसको झुटलाने की बात है, तो उसे तो बेस्ट यही है कि आप किस तरह से सिनर्जी बनाकर स्ट्रेंथन कर सकें। तो आजकल जो ज़माना है वो सिनर्जीज का है, बंटवारे का नहीं है। तो चाहे आप वेब वर्ल्ड में देखें, तो पहले होता था लोग कहते थे कि नहीं नहीं आप अपनी वेबसाइट पे करें, दूसरे को क्यों बिजनेस दे रहे हैं। बट आजकल जो जितने बड़े हो रहे हैं वो अपनी वेबसाइट से नहीं हो रहे। अगर आप देखेंगे टीवी चैनल वाले भी फेसबुक पे करेंगे जो उनकी वेबसाइट नहीं है, ट्विटर पे करेंगे जो उनकी वेबसाइट है। तो ये जो समय है ये समझ आ गया लोगों को कि मिलजुल के काम करने का, क्रॉस प्रमोशनल एक्टिविटी शुड बी देयर। जितना एक दूसरे की स्ट्रेंथ को यूज करेंगे और एक दूसरे की स्ट्रेंथ को रिकॉग्नाइज करेंगे, उससे डरेंगे नहीं, उसको कंपेटिटिव नहीं सोचेंगे। तो मतलब मैं जैसे अपने चैनल पे है, मैं सबको ये कहता हूँ कि मुझे अपने से बेटर शेफ चाहिए, अपने से बेटर होस्ट चाहिए, और उसके लिए मुझे जो भी ट्रेन करना पड़ेगा मैं करूँ, और मैं खुद पर्सनली ट्रेन करूँ। ओके ओके, क्योंकि मुझे ये डर नहीं है कि मेरे से कोई बेटर हो जाएगा तो मेरे चैनल द्वारा बहुत अच्छी बात है मेरे लिए, तो मुझे हेल्प करना। ओके ओके, संजीव जी जब एक मर्द लड़के होने के बाद भी जब इतना शौक आया कि मुझे कुकिंग करना है, यार शायद मेरे हिसाब से कई लोगों ने और कुछ सवाल भी पूछे होंगे। मैं बात शुरुआत की कर रहा हूँ, जब शुरू में शुरू किया होगा, सोसाइटी में बात फैलनी शुरू हो गई कि यार संजीव खुद पकाता है यार, किचन में ही रहता है, कुछ ना कुछ करता रहता है। बिल्कुल, तो क्या क्या रिएक्शन था उनका? मेरे जो दोस्त वगैरह थे उन्होंने सबने, क्योंकि मैं पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छा था, तो सबने बोला पागल है। मेरे पेरेंट्स ने कभी ऑब्जेक्ट नहीं किया, उनको ये लगा कि ये अगर इसने सोच लिया है तो इसने सोचा होगा कि इसमें कुछ भलाई है, अच्छाई है, तो उन्होंने मुझे अलाव किया, प्रोत्साहित किया और कभी रोका नहीं, और उसका नतीजा आज ये। लेकिन जहाँ तक मर्द जो है किचन के अंदर, मेरे फादर बैंक में काम करते, तो हमें कभी उसमें कभी ऐसी कोई औपचारिकता नहीं लगी, ऐसा अरे ये नहीं कर सकते मर्द, ऐसा नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, तो कभी ऐसा दिमाग में आया नहीं। तो घर से कभी वो प्रेशर नहीं था। हाँ, बाहर वाले ये लोग वो तो वैसे चिंता नहीं की, कभी भी नहीं। संजीव जी, शौकिया तौर पे एक आपका ये शौक नहीं, मैं तो बोलूँगा अभी पैशन है, और ख़ास करके अभी तो बिजनेस बन चुका है ये, इसके अलावा क्या क्या संजीव जी खुद फ्रेश होने के लिए लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं, लेकिन आप क्या करते हैं? मैं परिवार के समय साथ ना समय बिता सकूँ उतना बिताने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से जो मुझे सबसे ज़्यादा संतुष्टि मिलती है, जो अच्छा लगता है कि अपने परिवार वालों के साथ में, उनके साथ में अगर छुट्टी में भी गया तो जो शायद उनके साथ छुट्टी में ताश खेल के या लूडो खेल के मज़ा आता है, वो कोई और दूसरी खुशी नहीं दे सकती। फूड के बारे में हिंदुस्तान का कौन सा ऐसा कोना है जिसका अच्छा फूड अभी तक पूरे हिंदुस्तान तक पहुंचा नहीं है? आई थिंक बहुत सारे ऐसे कोने हैं जहाँ के अभी हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के लोगों को नहीं पता, और ये हर जगह के बारे में। गुजरात के कई इलाके ऐसे हैं जहाँ का अभी तक लोगों को खाने के बारे में बहुत कम पता है। लोग एक स्टाइल जानते हैं, दो स्टाइल जानते हैं, तीन स्टाइल जानते हैं। मुझे याद है कुछ साल पहले मैं वेरावल में गया, वहाँ पर जो सी फूड है, जो मुस्लिम स्टाइल वहाँ पर है, लोगों को गुजराती खाना मीठा खाना या उनके सौराष्ट्र का ऐसा काठियावाड़ ये बस उतना पता है, लेकिन इतने सारे खाने हैं, जैसे कहते हैं 50-50 कोर्स पे खाना चेंज होता जाता है, तो वही बिल्कुल है सच है सब। तो ऐसा नहीं कि नॉर्थ ईस्ट के बारे में लोगों को नहीं पता, वो तो बिल्कुल नहीं पता। मुझे याद है अहमदाबाद की बात है, मुझे पता नहीं साइकिया साहब अभी यहाँ के थे अभी ही वॉज, तो वो वहाँ से हम कुछ बात कर रहे थे नॉर्थ ईस्ट के खाने की, तो मैं उनको बता रहा था, मैंने कहा वहाँ पर कोमल राइस जो मिलता है आपको कैसे पता? किसी को पता भी नहीं होता। मैं कह मेरा तो काम है ये सब, तो उन्हें बड़ा अच्छा लगा, तो उनकी वाइफ भी, मैंने कहा लेकिन बड़े आसानी से मिलता नहीं, उन्होंने वहाँ से मंगवा के मेरे पास भेजा कि ये है बनाना कैसे, हम बताते हैं आपको। तो बहुत सारे ऐसे हजारों जो अभी ढूंढने बाकी। संजीव जी, अंतिम सवाल, ये सवाल मैंने इससे पहले भी पूछा था, लेकिन लोग होटल में जाते हैं,
आप बड़ी बड़ी होटलों को टिप्स भी देते हो, कंसल्टेंसी भी करते हो, तकलीफ ये होती है एज अ कस्टमर जब आदमी होटल में जाता है, मेनू कार्ड लेता है, मेनू कार्ड में इतने हसीन नाम होते हैं, कई नाम ऐसे होते जो समझ ही नहीं आते। अभी तो अच्छा है कि ब्रैकेट में क्या अंदर इंग्रेडिएंट्स यूज करते हैं वो लिखा होता है, वो नाम में कहीं उलझ जाते हैं लोग कि यार ये नाम अच्छा है, या तो बाजू में प्राइस देख लेते, अच्छी प्राइस वाला वो अच्छा फूड जब मंगाते तो अरे यार ये तो वही है जो हमने दो चार दिन पहले खाया था। क्या क्या वोट आर द टिप्स हाउ टू ऑर्डर? कोई टिप्स नहीं है, दो का दस चार्ज करने के लिए सब सोच ले करने पड़ेंगे। देखिए नाम जो है वो मतलब उत्तेजित करने के लिए ही वैसा रखा जाता है उसको, आपकी ताकि इमोशन है अरे वाह कमाल का। अगर आपको वहाँ लिख दिया जाए कि दाल पीली दाल, कौन खाएगा? अभी उसी दाल को आपने बोल दिया दाल मुस्कुराती, अरे वाह यार ये क्या। ओके तो मुस्कुराते मुस्कुराते ज़्यादा पैसे दो का दस दे देंगे। तो अगर आपको मैं वहाँ लिख दूँ कि जी स्टीम्ड राइस उबले हुए चावल, अब उसी को सिर्फ अगर बदलना है, चलिए मैं सिंपल तरीके में, तो वही उबले चावल को लिखने चावले उबाल, वाह कमाल। तो ये जो है पोएटिक अंदाज, ये जो प्रेजेंटेशन का स्टाइल है, ये हमारे हर लाइफ के हर पहलू में है। जब आप शो करते हैं तो आप देखेंगे कि बड़ा अच्छे से सब अच्छा दिख रहा हो, सब दाढ़ी भी ठीक है, बाल भी ठीक है, दिख भी आप अच्छे रहे हैं। तो इसी तरह से खाना जो है जब प्रेजेंट किया जाता है रेस्टोरेंट में जाता है, तो जो रेस्टोरेंट वाले भी हैं वो भी उसको प्रेजेंट करते हैं अच्छे से, वो सब कुछ हो। ये तो हमारे हर पहलू में है। ओके ओके ओके, फाइन फाइन फाइन। इसी के इसके साथ जुड़ा हुआ एक सवाल का अंतिम पार्ट, फूड जब सर्व किया जाता है, फूड प्रिपरेशन अगेन इट्स एन आर्ट, एंड हाउ टू सर्व इट्स अगेन एन आर्ट। शायद उसमें कोई केमिस्ट्री है क्या, क्योंकि एक प्लेट है, रोटी कहाँ रखनी चाहिए, जहाँ ऑयल है ऐसी सब्जी कहाँ रखनी चाहिए, ड्राई सब्जी कहाँ रखनी चाहिए, क्या क्या एग्जैक्ट स्टैंडर्ड फार्मूला क्या होता है इसका? नहीं देखिए स्टैंडर्ड ऐसा नहीं है, हर जगह के अपने अपने फार्मूलाज हैं। मतलब अगर केरला में आप जाएंगे तो वहाँ का जो सद्या है उसमें एक अलग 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 रखा जाएगा कि पहले यहाँ पे ये, फिर पिकल, फिर नमक, ये फिर ऐसे करके यहाँ अलग, वो सारी चीज़ें। गुजरात में आप जाएंगे तो पहले मीठा आएगा, फिर फरसान आएगा, वो अलग है। महाराष्ट्र में जाएंगे तो सबसे पहले नमक रखा जाएगा। तो ये हर जगह के अपने अपने रूल हैं। फ्रांस में जाएंगे तो अलग एक कल्चर बन चुका है, एक अलग ट्रेडिशन बना है। तो उसमें सही और गलत नहीं है, ये कल्चरल चीज़ है जो प्रथा बनी हुई है। तो प्रथा के हिसाब से शर्ट ऊपर पहनते हैं, पैंट नीचे पहनते हैं, सुपरमैन कभी बच जाते हैं। थैंक यू वेरी मच संजीव, विश यू ऑल द बेस्ट, आपका नया चैनल बहुत ही तरक्की करे। दर्शक मित्रों आती बात संजीव कपूर साथ है, फरी मरीशू नेक्स्ट एपिसोड में एक नवा अतिथि साथ है। त्यां सुधी आपसे नमस्कार, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।